ओए सुन तो। सुलोचना रानी, ओए पूरा कंपार्टमेंट लड़कियों से भरा इसलिए। तुम जरा रुको, मैं एक फोन करता हूँ। आउटगोइंग करने से मना किया डैडी ने। हेलो, हम लोग स्टेशन पहुँच गए हैं, किस बोगी में चढ़े बताएंगे तो जरा अच्छा होगा। आज तो गुरुवार की पंचमी है, यानी मकर और गुरु सिंह के स्थान पर जंप कर रहे हैं। कोई ऑड नंबर की बोगी में बैठ जाओ। औरत? नंबरों में भी मर्द औरत होता है गुरुजी? औरत नंबर नहीं भाई, ऑड नंबर, विषम संख्या। समझ गया, गुस्सा मत कीजिए गुरुजी। यहाँ 4 नंबर और 7 नंबर है। 7 तो इवन होता है, इसीलिए 4 में ही चढ़ेंगे। 4 नहीं 7 नंबर ऑड होता है विकी। मालूम है, सेफ्टी के लिए पूछा। अच्छा बताइए किस साइड में बैठूं मैं? तेरी राशि के हिसाब से ईशान्य भाग में बैठना ठीक रहेगा। सुन बे, इसमें नहीं चढ़ना है, चलो। कहा दिया ना, चले जाओ यहाँ से, अभी तक काहे खड़े हो? ये बात है, उसे दे दिया, मुझे नहीं दिया सर। उसका फेस हमको पसंद आया, तुम्हारा फेस पसंद नहीं आया। चल, नागराज, यहाँ से। इसी को जाओ। पसंद। कीजिए ना सर, प्लीज सर। जाओ यहाँ से, चल। नमस्ते भाई नागराज जी। नमस्ते। तू हमको कैसे जानता है? जानते हो भाई, कमाल है सर। निप्पन नागराज यानी गोदावरी एक्सप्रेस हिल जाती है आपके नाम से। क्या बढ़िया नाम है। अरे यही है वो। नमस्ते नमस्ते। एक पोज आपके साथ प्लीज। स्टडी फोटो तो बढ़िया है ना, एक कप हमको नहीं देना। कहाँ जाओगे भैया? मुंबई तक। अरे हमरे साथ जाओगे, बर्थ नहीं है। इसलिए तो आपके पास आए। आप जहाँ बैठने को कहेंगे बैठ जाएंगे। S4 में बैठिए। S7 में नहीं हो सकता। हमारे जेसी गुरुजी ने कहा है। टीसी हम हूँ, हमारी बात मानोगे? गोघन चक्कर देसी की बात मानोगे? घन चक्कर नहीं है जी। गोदावरी एक्सप्रेस में आप जितने पावरफुल हैं, शोलापुर में उतने ही फेमस हैं। वहीं सेटल हुए, बहुत ज्ञानी पंडित हैं। वो जैसा बोलते हैं वैसा ही होता है। एक बार आपको भी लेके जाऊंगा। ठीक है सर, बैठो, हम ट्राई करता हूँ। आपने ट्राई किया बोला, इसका मतलब श्योर ओके हो जाएगा। बहुत होशियार हो तुम। जाओ बैठो। चाचा जी, इस बोगी का ईशान्य भाग कहाँ होगा? इस लेटरिन पे बैठा। अब क्या हो गया विकी? कुछ नहीं गुरुजी, आपने तो ईशान्य भाग में बैठने को कहा था। बात बाथरूम है, अब हम क्या करें? ठीक है, बीच बीच में वहाँ जाकर बैठते रहो, बाकी समय पूरब की तरफ फेस करके बैठो। ग्रहों में कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। शराब की बोतल संभालना, हम पुलिस में भर्ती होने वाले। किसी को पता नहीं चलना चाहिए। पहले से डिपार्टमेंट बहुत कमजोर है। ये लड़की क्या? छी, ये नहीं हो सकता। Do you all have reservation tickets? तुमसे कुछ कह रही है। टीसी नागराज जी ने कहा है। टिकट कलेक्टर नागराज चली। सुन, चौधरी साहब ने बताई लड़की यही तो नहीं? जी, चौधरी साहब ने खूबसूरत कन्या बोला था। ये तो ओवर बेल बॉटम है, ये नहीं है। वो आने वाली है। एक्सक्यूज मी। कौन है? तुम्हारा नंबर कौन सा तुम है? टीसी हो? पैसेंजर हूँ। तो हम भी पैसेंजर हैं। That's what I am asking. What is your seat number? हमारे सीट नंबर से तुम्हें क्या लेना? अरे ये सीट मेरी ठीक है, है। बैठो ना। हाँ बैठो। हाँ बैठो बैठो भैया बैठो। I am Ganesha from Washington DC. CEO Sony Solutions. I am Vicky शेरावत from India. सर मैं तो कैजुअली पूछ रहा हूँ, आपके बर्थ नंबर क्या है? डिसाइड नहीं किया हमने। पर डिसाइड क्यों नहीं किया? टीसी साहब ने डिसाइड नहीं किया, इसलिए हमने भी नहीं किया। जैसे हमें पता चलेगा पहले तुम्हें बताएंगे, ठीक है? हटा हटा। कौन है बे? हटा। अरे क्या बोल रहा है? गिव रिस्पेक्ट, टेक रिस्पेक्ट। सुनो जी, ये मेरा बर्थ है, यहाँ क्यों बैठे? उठो उठो। अरे फटाफट हट यहाँ से। से चिल्लाते हो? अरे हाथ तो बैठ। सर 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 कूल डाउन कूल डाउन। अरे बीच में ट्रैफिक जाम था, तभी तो लेट हो गया मैं। सर आपका तो रिजर्वेशन है, कभी भी आ सकते हो। हाँ। लेकिन जिनका नहीं है उनका क्या, जहाँ देखो चढ़ जाते हैं, जहाँ मर्जी है बैठ जाते हैं, है ना? हाँ भाई सही फरमाया। आपका रिजर्वेशन है ना? ये क्या सर ऐसी बात बोल दी? 20 डेज बैक रिजर्वेशन करवाया था सर। देखो मेरा प्लान प्रोग्राम होता है, कहीं भी बिना रिजर्वेशन के नहीं जाता। बाय द वे मेरे बारे में आपको पता नहीं, आई एम गणेश फ्रॉम वॉशिंगटन डीसी। आई एम ब्रोकर सूरज भान, शादी का ब्रोकर हूँ। अरे विकी, हाँ? चल वहाँ चलते हैं, मस्त आंटी बैठी है, मजा आएगा। इन बेकार लोगों से हमें क्या लेने देना? नहीं यार तुम जाओ, वो कभी भी आ सकती है। जाओ जाओ। बैठ लगे तेरा। आओ यार तुम आ जाओ, मस्त है। आंटी नंबर 1 है ये, आंटी नंबर 1। आंटी नंबर 1 ये, आंटी नंबर 1, आंटी नंबर 1 ये, आंटी नंबर 1। बिल्डिंग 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 बिल्डिंग। पूरे बिल्डिंग बिल्डिंग। मम्मी, अबे ये कहाँ से आ गया? डैडी ने मुझे कोक नहीं दिलाई। मम्मी, छोटे बच्चों को कोल्ड ड्रिंक वगैरह नहीं पीना चाहिए, कहा ना? नहीं, उससे मुझे कुछ नहीं होता। मम्मी कोक। अरे कहा ना बच्चे फूड वगैरह नहीं पीते। मम्मी मुझे भी वो कोक चाहिए। देखो बेटा, तुम्हारी डैडी ने ठीक कहा, ये बच्चों को नहीं पीनी चाहिए। तो फिर आप क्यों पी रहे हो? वो क्या है कि हम तो बड़े हैं। बच्चा मांग रहा है तो बेकार के बहाने छोड़कर उसे देते क्यों नहीं? समझ हाँ ये बात नहीं। अरे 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 बच्चों को नहीं पीनी चाहिए।
अरे बच्चे को दिखा के पी रहे हो कोल्ड ड्रिंक, तुम इंसान हो या राक्षस? अरे वो पिएगा तो राक्षस बन जाएगा। ओए, साथ में खाने को भी दो ना। ये लो सर जी। छह मजेदार चिकन हो तो मजा आएगा। अरे बाप रे, अगला स्टेशन भी आ गया। वो आएगी या नहीं? जेसी साहब ने तो कहा था कि वो जरूर आएगी, क्यों नहीं आई अब तक? लाइए मुझे दीजिए। आप मैं ना मैं कौन हूँ आप बाद में जान लेंगे। घबराइए मत, हम सफर हूँ आपका। लाइए लगेज मुझे दीजिए। दीजिए दीजिए हाथ दीजिए। एक्सक्यूज मी, मेरा बैग। आपका बर्थ नंबर क्या है? 52। ओह, आइए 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 आइए। ब्रोकर जी पैर हटाइए। अरे आपने नंबर क्या बताया? 52। आइए। आप इंग्लिश बहुत बोलते हैं, अब अपनी सीट पर जाके बैठो। चलो आइए आइए, बैठिए बैठिए आराम से बैठिए ना। तुमने देखा उस मैडम को देखते ही कैसे लार टपका रहा है ये? करने दो, इस चमचागिरी से कुछ नहीं होने वाला। और क्या? गोदावरी से आज ही निकल रहे हैं। S7 बर्थ नंबर 5253। ओह, ट्रेन स्टार्ट हो गई, पिताजी नहीं आए। क्या अंकल नहीं आए? बेटा श्वेता, मैं आ रहा हूँ। अरे टेंशन मत लीजिए, ऐसे वक्त में शांति से काम लेना चाहिए। एक मिनट। क्या कर रहे हैं तुम्हारे पिताजी? इंग्लिश के टीचर हैं। मैंने ये नहीं पूछा बेटी, ट्रेन में क्यों नहीं चढ़े, बाहर क्या कर रहे हैं? 52 श्वेता, 53 प्रकाश जी, मतलब ससुर जी है मेरे। हाँ आइए आइए आइए, लाइए मुझे अंदर। Thank you. आइए आइए धीरे से। Thank you. आइए सर आइए। अरे हटाइए पैर हटाइए। ये यात्री है ये कोली? आइए। अरे हटो ना, हटो, बैठ जाइए। सब अपने ही हैं, बैठ जाइए यहाँ। थैंक यू। आपके लिए श्वेता जी बहुत परेशान हो गई। तुम मेरी बेटी को जानते हो क्या? नहीं तो, लेकिन मैं उनका नाम जानता हूँ, प्रकाश साहब। अरे मेरा नाम भी तुम जानते हो? घबराइए मत सर, चार्ट में देखा था मैंने। कौन है वो? कौन है वो? किसने यहाँ पर किसी चेन बंदे खींचा? ने। दिस गाय। है गाय कहेगी तो गाल लाल कर दूंगा। तुमने चेन खींचा? तोरे पे भरोसा करके। नागराज साहब आप तो ऐसे परेशान हो रहे हैं जैसे आपकी बीवी के गले से चेन उतारी हो। अजीब, बड़े बुजुर्ग बाहर रह गए इसलिए चेन सॉरी खींचनी पड़ी सर, सर। मेरे पिताजी के लिए खींची थी। कुछ भी कहो लेकिन फाइन तो भरना पड़ेगा, नहीं तो हमको भरना पड़ेगा। ये बात नहीं है सर। श्वेता जी, मैंने एक अच्छे काम के लिए चेन खींची थी, मैं भर दूंगा। नहीं, फाइन। मैं भरता हूँ। नहीं मेरी मैं गलती है, भरूंगा। मैं आप भरता मत हूँ, देखिए मैं मेरी बात। भरता हूँ। अरे मैं आप क्यों भरूंगा। परेशान होते हैं? चलिए उसे भरने दीजिए ना। ब्रोकर जी प्लीज। ये बात नहीं है। तुम चुप रहो बेटी, बेचारा मत कहो इसे। अब तो सिर्फ चेन खींची है, रात को गले की चेन खींचेगा तो हु इज रिस्पांसिबल फॉर दिस? किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी? देखिए मेरी वजह से नुकसान नहीं होना चाहिए। लीजिए नागराज जी। ड्यूटी की खातिर लेना ही पड़ेगा हमारे फ्रेंड, हमको माफ करना। वो कोक मुझे चाहिए। ऐसे नहीं सताते बेटे, ये नहीं पीते। डैडी जो लाएंगे वो पीना, बगल वालों का कोक नहीं पीना क्या चाहिए। परेशानी है भाई? देखो ना सर, हमारा कोल्ड ड्रिंक पीने की जिद कर रहा है वो। अरे बच्चा मांग रहा है तो दे दो। ये बात नहीं है सर, यही कोक मांग रहे हैं, अपनी कोक नहीं बचवा, पीता इसे पी लो वो। तुम। चल चल, मुझे वही कोक चाहिए। बुरा मत मानिए, बच्चा अरे है। तो क्या हुआ? ये बोतल से वो बोतल बदल लो, बोतल मिलावट है सर। अरे ये देना बच्चों के लिए ठीक नहीं है। मिलावट है, जरा देखो तो, दिखाओ अरे, दिखाओ। अरे, अरे, रहने दीजिए, सर, रहने दीजिए। ए मुझे रम है। कमाल का है। इसको पता लग गया फिर पी जाएगा। अरे मैं तुम्हारे लाया हूँ ना, ले ना ठंडा। इतना स्ट्रॉन्ग काहे बनाया बे? सीधे मिलाया बोल। सर।
बीच बीच में आके पीता रहूंगा, संभल के रखना। ठीक है सर। ये पूरा खत्म नहीं करना, नहीं तो उतार दूंगा। हाँ हाँ सर ठीक है। चुपचाप पी ले उसको। ए, चल फुट। तुम्हें मुझे वही चाहिए। बेटी श्वेता, मेरे सर में दर्द हो रहा है, मैं सो जाता हूँ। Hey, that's my अरे बात fault. पर कुछ नहीं, जाने दो उन्हें, बड़े बुजुर्ग सोना चाहते ऊपर चलिए। थैंक यू। वो बैग यार ठीक है, कोई बात नहीं, नहीं मुझे कोई दे बात दीजिए, नहीं, मैं संभाल मेरे के पास रखूंगा। रहने दीजिए। तो सर के नीचे रख के सो हाँ जाइए। ठीक है, थैंक यू। अरे ये क्या बाथरूम का अभी तक नहीं आया? अच्छा कहाँ हो जाएगा गया। वो? हाँ हे, अभी से सब शुरू हो गए। तुम लोग के लिए एक शुभ समाचार है। आ गई। कौन सी लड़की? अरे वही मेरी होने वाली बीवी, बहुत सुंदर है यार, मुझे देख के हंस भी रही है वो। अरे हमें देखकर तो सभी लोग हंसते हैं। चुप कर। चौधरी साहब ने क्या बोला था? हमें टोपी पहनने वाली नौकरी मिलेगी बोला था। पुलिस से हम लोग डरते थे, अब पुलिस में भर्ती होने जा रहे हैं। ये सब ग्रहों का चमत्कार है। तुम सब मेरी मदद करोगे तो मेरा घर बच जाएगा। ठीक है, हमें क्या करना है बोलो। जरा मेरी माशुका के सामने मेरी तारीफ करो, और मैं तुम्हें डांटूं या थोड़ा बहुत मारूं भी तो भी बिल्कुल फील मत करना। ये सब मैं इमोशनली कर रहा हूँ यार। ठीक है यार, तुम अपना घर बताओ, इसमें हमारी खुशी है। थैंक्स यार बंटी। अरे अरे अरे, अरे ये मेरा फोन तो नहीं मैंने है। कब कहा मेरा फोन है? हेलो, गुरुजी सब आपके कहे अनुसार ही हो रहा है। सुंदर सी कन्या भी आ गई है। देखो तुम ज्यादा खुश मत हो बेटा, तुम्हारे बीच में राहु प्रवेश करने वाला है। अगर उससे बचोगे तो तुम्हारा मार्ग सुलभ होगा। गुरुजी तुम घबराना मत, उपाय सोचेंगे तो वो सुंदर कन्या तुम्हारी हो जाएगी। ठीक है गुरुजी। क्या हुआ, डल हो गया? हमारे बीच में राहु रुकावट बनने वाला है। अरे क्या कोई बर्थ खाली मिलेगी वहाँ? 49 खाली पड़ा हुआ है, उसी पे बैठा हूँ मैं। तो मैं आता हूँ। किस लिए? 49 राहुल। राहुल नहीं यार, राहुल S25 नेक्स्ट स्टेशन पर चढ़ेगा। अरे बाप रे, नाम भी तो एक जैसे ही है। अब क्या करें? अरे तुम टेंशन मत लो, हम सब हैं ना। इधर आ, मैं देख अरे लूंगा। चल। स्टेशन पूरा खाली है, सुरेश, चिंता वो मत देख कर। वहाँ पर है। ओ वहाँ पर है क्या? यही राहुल लग रहा है मुझे। चल छोड़ यार, ये क्या करेगा? अरे राहुल 49 बड़ा उछलते हुए आ रहा है, आने दो। एक्सक्यूज मी, ये गोदावरी एक्सप्रेस है ना? नहीं, कावेरी एक्सप्रेस है। ओह थैंक यू। ठीक है। गोदावरी एक्सप्रेस कह रहा था। सुरेश तूने तो कमाल कर दिया। सर गोदावरी एक्सप्रेस कब आएगी? यही है वो गाड़ी? अरे उन्होंने तो कुछ और बोला था। तुम्हें उल्लू बनाया, जल्दी जाओ। आने दो, चढ़ेगा तब ना। श्वेता जी मेरे फ्रेंड्स हैं ये सब। नमस्ते सुरेश, जी। रमेश, नमस्ते। बंटी। बैठो यार अपनी जगह सब। अरे लड़की फेलो। अरे बैठना है यार, बैठो। सब ठीक है ना? एक्सक्यूज मी, क्या? टीसी ने तुम्हें बात नहीं दिया क्या? नहीं दे जाओ। और मिलने की कोई गारंटी भी नहीं है। किसी जनरल कंपार्टमेंट में जाके बैठ ए जाओ। बंटी, क्या है? बिल्टअप बिल्टअप। अरे विक्की, तुम सेकंड क्लास में क्यों ट्रैवल कर रहे हो? हमेशा फर्स्ट एसी में ट्रैवल करके आए हो। फर्स्ट एसी सेकंड एसी फुल है, छुट्टियां है ना इसलिए। कैसा सीजन, आजकल तो छुट्टियां भी नहीं है। अरे भैया तुम लोग यहाँ कैसे आ गए? हमारा friend ही एडजस्ट हो आने गए ना? एडजस्ट वो नहीं, हम हुए हैं। देखो टीसी साहब, हाँ? एसी में जगह नहीं है क्या? एसी का हाँ। पूरा खाली पड़ा है। एसी में जगह है, जाओगे क्या? खाली है लेकिन मैं नहीं जाऊंगा। यहाँ मेरे दोस्त नॉन एसी में है, तो मैं अकेला एसी में क्या करूंगा जाके? उनके साथ मेरा दोस्ताना जो है। यू आर राइट। देखिए किस्मत से कोई अमीर पैदा होता है तो कोई गरीब पैदा होता है, लेकिन इससे कोई छोटा बड़ा नहीं होता है। क्यों जी? देखिए मेरा ग्रहों पे बहुत विश्वास है और आजकल मेरे ग्रह भी बहुत स्ट्रांग है। वैसे मुझे मिलजुल कर रहना बहुत अच्छा लगता है। आपका क्या ख्याल है श्वेता जी? मुझे भी। देखा आपने, हम दोनों के ख्यालात कितने मिलते जुलते हैं। यही तो बस मिलता है। तो तुम्हारी क्या तकिया? रोहन ग्रीशम, रोहन ग्रीशम, हट, रोहन ग्रीशम, जॉन ग्रीशम, जॉन ग्रीशम। जॉन ग्रीशम की नॉवेल्स आपको बहुत पसंद है? बहुत। और आपको? मुझे भी। उनका कौन सा नॉवेल पसंद है आपको? थोड़ी देर में आता हूँ। हाँ? अरे ये कहाँ जा रहा है? कहाँ चल दिए? अरे मैं हूँ। अरे बेवकूफ, तुझे हिंदी ठीक से नहीं आती और इंग्लिश पढ़ने का, इंग्लिश नॉवेल्स। अरे वो लोग इंग्लिश में पैदा हुए हैं, इंग्लिश में बड़े हुए हैं। तुझे मौका मिला है, इसी का उपयोग करो, नहीं तो चौधरी साहब भी माफ नहीं करेंगे। इस जन्म में तेरी शादी नहीं होगी। चल भाग। स्वामी आजा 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 आजा, मैं हूँ प्यार तेरा। अल्लाह अल्लाह, मैं आ गया, चिंता मत करो। हाँ कौन हो तुम? इससे तुम्हें क्या लेना देना? मैं नाचूंगा
मैं गाऊंगा। लेट अस स्टार्ट। तुम मिले दिल खिले। ला लाल दुपट्टे वाली, तेरा नाम तो बता। कम ऑन, व्हाट डू यू से? हे, कौन है बे तू हाथी के बच्चे की तरह परेशान कर रहा है? ए, ये हाथी किसे बोलता है? मेरे बारे में नहीं पता तुझे? काट डालूंगा। कहाँ जा रही है? ए बोला बोलेगा। अरे क्या कर रहा अपना बेटा? मारते क्यों? हाथी के बच्चे छोड़ो मेरे पापा को। सॉरी क्या समझाए? मुझे हाथी बोलता है। चलो बच्चा या खली है? छी छी, छोटा बच्चा है, बड़ों को बिल्कुल रिस्पेक्ट नहीं दे रहा। कैसे बिहेव कर रहा है? आप हंस क्यों रहे हैं? ऐसे लोगों से मुझे नफरत है। आपको नफरत है, मुझे तो एलर्जी है। देखो ये तो कोइंसिडेंट है, हम दोनों के ख्यालात कैसे मिल रहे हैं। अब ऐसे बड़े कोई मुझ पर थूकेंगे तो भी साफ करके साइड हो जाऊंगा, परंतु उसको पलट के कुछ नहीं बोलूंगा। मेरा स्वभाव ही ऐसा है। देखिए जनाब, ट्रेन में चढ़ने से मैं देख रहा हूँ इसके नखरे और इसके बिल्डअप वगैरह। थोकने पर भी बुरा नहीं मानेगा। आगे से किसी के साथ ऐसे बिहेव ना करें। छोटा सा टचअप दे, क्या शुरू हो जाए? सुनिए हुजूर, जोरों की भूख लगी, क्या आप मेरे लिए नीचे से कुछ लाएंगे? हम क्यों जाएंगे भाई? देखो मैं क्या करता हूँ। ओके। अरे ये बोलता है, इतने गुस्से से क्यों देख रहे हो? अभी तो तुमने कहा था कि मैं बड़ों का बहुत आदर करता हूँ। मुंह पर थूकने पर भी साफ कर लूंगा, कुछ नहीं कहूंगा। यानी ये सब नाटक था तुम्हारा? बस लड़की के सामने उछल रहे थे? ये बात नहीं है, सच में। ठीक है तो बाहर से कुछ ले आओ। मगर क्या लाऊं? कुछ भी खाने को ले आओ, पसंद आया तो खाएंगे, नहीं तो तेरे मुंह पे मारेंगे। पैसे तो दीजिए। पैसे क्यों? अरे छोटे बड़े का लिहाज नहीं। अरे जाके लेके आओ ना। जाओ लेके आओ। भी। जाओ। चल रहे बंटी, अरे बंटी पानी लेके आ। हाँ। कितने का दिया रे? 3 रुपए का। 2 रुपए के हिसाब से दे। हाँ ठीक है। अरे विक्की, गणेश बहुत बोल रहा है। अरे उसके बोलने से क्या होता है, श्वेता ने तो मुझे पसंद ही कर लिया। ए बंटी, पैसे तो दे के आजा। बाप रे, कितने प्यार से देख रही है। ये लीजिए सर। क्या है ये? 2 दर्जन अमरूद, आलू के चिप्स भी हैं। यानी अमरूद और चिप्स खाने वाले लगते हैं हम तुझे? मसाले वाले काजू नहीं दिखे? नहीं है सर, वहाँ पर। तू खा, तू ही खा इसे। उधर क्या देखता है? वहाँ क्या रखा है? गणेश जी कूल डाउन। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री दिन ब दिन क्या? गिरती जा रही सॉफ्ट है, रहेंगे सर। तो कुछ भी गिर जाएगा सर। चुप कर। कंप्यूटर के बारे में तू क्या जानता है बे? बिना रिजर्वेशन के सफर करने वाले अपना ये दिमाग औरतों के पास दिखाना, हमारे पास नहीं चलेगा। गणेश जी कंट्रोल योरसेल्फ। ये बात नहीं है भाई साहब। अनपढ़ जाहिल है, उनसे हमें क्या लेना देना? भाभी, सॉरी, श्वेता जी, आप चिकन खाती हैं क्या? नो थैंक्स, मुझे चिकन पसंद नहीं। भाभी वेजिटेरियन अरे विक्की तुम खाओ, वरना कहोगे हमने खा लिया पूरा। कैसी बातें कर रहे हो? मैंने कभी नॉनवेज खाया है क्या, पागल? वैसे भी किसी प्राणी को मार के, काट के, जला के खाना, अरे मुझे बहुत नफरत है इससे। मतलब कच्चा खाएगा क्या? आप नॉनवेज नहीं खाते? नहीं, मुझे पसंद नहीं है। मुर्गी में बहन दिखती है अपनी मुझे, बकरे में तो भाई दिखता है मुझे अपना। अगर देखा जाए तो वेजिटेरियन खाने से भी मुझे ठेस पहुंचती है। टमाटर मिर्च भी तो प्राणी जैसे, लेकिन वो नहीं खाएंगे तो अपनी जान जाएगी ना, इसीलिए खाता हूँ बस। नहीं चाहिए क्या? नहीं चाहिए बोला ना तुझे। हैव इट प्लीज। जी, वो आपकी तरह नॉनवेज नहीं खाती खाती? हूँ जी। फिर ना क्यों किया था जी? चिकन खाने से रैशेस होते हैं, बट आई लव सी फूड। चलो अब तो खा लो। नो नो, इन्हें फोर्स मत कीजिए, ये वेजिटेरियन है। ओ ये बात है। वेरी टेस्टी। इतना बढ़िया है क्या? कंपनी चाहिए तो मैं भी खा लेता हूँ। खा लूँ क्या? नो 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 नो, किसी के लिए हैबिट चेंज नहीं करनी चाहिए। लेग पीस खा रही है, मुझे भी तो बहुत पसंद है। मेरे लिए कुछ रखो यार, मुंह से पानी टपक रहा है। और बचपन से कभी नॉनवेज नहीं छुआ, लेकिन कैसा होता है जानने की इच्छा है मुझे। जेसी साहब ने बोला था बढ़िया ओकेशन देखकर शुरू करो। आपसे परिचय हुआ, इससे बढ़िया ओकेशन और क्या। शुरू करूँ क्या मैं? नो नो, बिल्कुल नहीं। आदत से भी बड़ा आदर्श होता है। आप इसी तरह रहेंगे तो लोगों के आदर्श बनेंगे। आई रियली एडमायर यू। तुम्हें मारना और कुत्ते को मारना बराबर है। ओए दूसरों की बातें पूरी तरह से सुनो। इस तरह न सुन के ही डिग्री में इतने साल लग गए। अरे कल या परसों उस लड़की से जब शादी होगी तो घर बसाने के बाद नॉनवेज नहीं खाऊंगा कैसे कहोगे? अब तेरी जिंदगी में बस आलू, सीताफल, करेला, टमाटर और साग वगैरह ही बचे। थोक तेरी तो साला। सब लोग ध्यान से सुनो, ये ट्रेन यहाँ आधा घंटा रुकेगी। नीचे उतर कर देखो, बहुत मस्त जगह है। हाउ सीनिक।
बिल्कुल सही कहा आपने, तभी तो मुझे जंगलों से नफरत है, कभी नहीं आता मैं। चलिए चलते हैं यहाँ से। नहीं जी, यहाँ का नजारा बहुत सुंदर है। इट्स रियली ब्यूटीफुल। क्या हुआ? जंगली मच्छर था। ओह, थू तेरी तो। कई बार हम सफर में मंजिल का इंतजार करते हैं और कई बार लगता है इतनी जल्दी पहुँच गए, है ना? हाँ जी बिल्कुल, दूरी नजदीक होते ही नजदीकियाँ दूर हो जाती है, ये आम बात है। मैं समझी नहीं। वैसे मेरी भी समझ में नहीं आया, कभी बचपन में पढ़ा था, तुक्का मार के देखा, गलती हो गई तो माफ कीजिए। अगर आपसे परिचय नहीं हुआ होता तो मैं बोर हो जाती। आई मीन इट। चाय चाय मसालेदार चाय। चाय बोलो भाई, चाय। सब्जी चाय लेंगे क्या? नहीं चाहिए। एक चाय देना। तुम चाय पियोगे? टी या कॉफी की मुझे आदत तो फिर क्या फिनाइल पिएगा? क्या? चाय नहीं पीता साला। यहाँ तो भाई साहब आप चाय पियेंगे? नहीं जी थैंक्स। ये चाय है? अरे तूने कॉफी तो नहीं दी? चाय है सर जी। इसे चाय कहता है। एक बार मुंबई जा और वहाँ स्टेशन के बाहर ईरानी होटल की चाय पी, तब पता चलेगा। इतनी बढ़िया चाय मिलती है? बढ़िया क्या जी, कमाल की चाय है। सुबह सुबह वहाँ एक कप चाय पियो तो पूरा दिन मूड बना रहता है। हाँ। श्वेता जी, मेरी दादी से मेरे दादा ट्रेन में मिले थे, मेरी माँ से मेरे पिता भी ट्रेन में ही मिले थे। ऐसा क्या? और क्या? अजीब बात है। सोचा तुम अकेले ऐसे हो, तुम्हारा पूरा परिवार ही ऐसा है क्या? घूरते क्या हो? उधर देखो। उनकी बातें छोड़िए जी, मैं भी अपने जीवन साथी को ट्रेन में ही मिलूंगा। ऐसा जेसी साहब ने बोला। वो कौन है? उन्हें नहीं जानती आप? बड़े महापंडित है, वो जो बोलेंगे वो होके रहता है। अरे बेवकूफ बनाता होगा, कौन मानेगा उसे? तेरी तरह उसको भी उल्टी सीधी बातें करने की आदत होगी। आप इनकी बात मत सुनिए, सचमुच वो बहुत बड़े ज्ञानी हैं। वो बहुत बड़े ज्ञानी और ये उनका चेला। बहुत बोल रहे हो। क्या हुआ? बड़ों की मैं इज्जत करता हूँ, तभी चुप बैठा हूँ। दया करके हमारे चौधरी साहब के बारे में कुछ मत कहिए प्लीज। विक्की जी, मुझे कुछ स्कॉर्पियो के बारे में बताइए ना। वो अच्छी बड़ी लंबी गाड़ी है, डीजल है पर पेट्रोल जैसा पिकअप है उसमें। मैंने सुना है माइलेज बहुत देती है। क्या उसे खरीद रही हैं आप? ओहो, स्कॉर्पियो कार के बारे में नहीं, ज़ोडिएक साइन के बारे में। हंसता क्या? वो क्या पूछ रही है और तू क्या बोल रहा है? स्कॉर्पियो मतलब कार ही होती है क्या? बेवकूफ। आपका साइन क्या है? एक्चुअली मेरा क्या है, एक मिनट जी। कहाँ चले? हेलो गुरुजी, मैं विकी हूँ। हाँ बोलो विके। आप इस तरह बात क्यों कर रहे हैं गुरुजी? बात जो भी हो तुम बोलो, मैटर क्या है? क्या बताऊं गुरुजी, वो जो लड़की है ना। कौन सी लड़की? वही जो मेरी होने वाली बीवी, वो कुछ ज़ोडिएक साइन पूछ रही है। क्या गुरुजी है वो? ज़ोडिएक साइन यानी राशि। अच्छा गुरुजी। अच्छा, उस लड़की की क्या राशि है? स्कॉर्पियो जी, कोई कार का नाम जैसा बोला गुरुजी। अरे कार नहीं है बेटा। तो क्या गुरुजी? वृश्चिक राशि है। अच्छा ये बात है, तो फिर मेरी? बेटा तुम पैदा कब हुए थे? गुरुजी, मार्च 24 जी। आप तो जानते हो ना, फिर क्यों पूछ रहे हैं? अच्छा तो तुम्हारा एरिश है। एरियल क्या? वॉशिंग पाउडर का नाम बोल रहे हैं। हाँ मतलब हम दोनों की जोड़ी खूब जमेगी ना। ब्रांडी सोडा की तरह जमेगी जोड़ी, स्ट्रॉन्ग। ये बात है। थैंक यू गुरुजी, सब आपका आशीर्वाद है। मैं फिर फोन करूंगा गुरुजी। आपका सेल इनकमिंग फ्री है ना? हाँ है बेटा। मेरा तो आउटगोइंग भी फ्री है। वो कैसे? सेलफोन बंटी का है ना। श्वेता जी, आपकी कुंडली जबरदस्त है। आपके वृश्चिक को मेरा मेष मिलेगा तो जिंदगी में खुशियां ही खुशियां। चौधरी साहब ने बोला है। ऐसा क्या? हाँ। तेरी भी मेष है क्या? मेरी राशि जो भी हो आपको क्या, मगर तुम्हारी कुंडली एकदम बेकार है। मेरी राशि तुम कैसे जानते हो? कुछ कुंडलियां राशि देख के नहीं, फेस देख के ही बोल सकते हैं। अरे चुप कर। उससे हमें क्या लेना देना? नींद आ रही है, चलिए ड्रेस चेंज करके आराम करते हैं। All are going to sleep. You want to sleep? नो, मैं कुछ देर पढ़ूंगी। आप इधर आइए ना, आप ऊपर चढ़िए। तो देख क्या रहे, चल बाहर।